अस्सलाम वालेकुम जी। मोहम्मद अरशद एक नई वीडियो के साथ हाज़िर है। तो आज जो है वो एक लैंड क्रूज़र के ऊपर बात करेंगे। अक्सर जो दोस्त बोलते हैं कि लैंड क्रूज़र का जो स्विच ऑन नहीं होता और रिमोट भी काम नहीं करता, तो वो क्या प्रॉब्लम है, आज इसके ऊपर बात करेंगे। ये लैंड क्रूज़र है 2007 मॉडल और इसका स्विच ऑन नहीं हो रहा और ये रिमोट भी काम नहीं कर रहा। वो स्टार्ट है, ठीक है। तो इसके ऊपर जो है इसकी प्रॉब्लम को जो है आपके सामने सॉल्व करेंगे इंशाल्लाह, ठीक है ना जी। ये आप देखें कि कितना कचरा बना हुआ है, इसमें मसला आ रहा है। ये दरवाज़ों में बिल्कुल साइड पे पैनल होते हैं, पैनल के साथ जो है ना ये इसके जॉइंट है, ग्रिप भी बोलते हैं। तो आप देख रहे हैं ये सब कार्बन बना हुआ है, नमक बना हुआ है। इसकी वजह से बहुत प्रॉब्लम आती है। स्मार्ट की भी जो है ना वो अक्सर डैमेज हो जाती है। ये दूसरी तरफ है, ये आप देख सकते हैं, इधर भी इसके साइडों में पानी आया है, ठीक है। ये आपको दिखाता हूँ, ये देखिए तीनों जगह पे कार्बन है, बहुत ज़्यादा है, ठीक है। पानी की वजह से आप देख सकते हैं कि बहुत ज़्यादा जो है पानी है, इसकी वजह से सब मसले हो रहे हैं, ठीक है। इसके सफाई करने के बाद अच्छी तरह वॉश है इसी डेल को वो आती है जो कार्बन को वॉश करने के लिए, वो यूज़ करके इसको वॉश करने के बाद हवा मारने के बाद हीट के साथ जो है उसको सारा को साफ़ करना है। तो उसके बाद आपको लगा के फिर आपको जो है इस गाड़ी स्टार्ट हालत में आपको दिखाऊंगा। तो ये इसकी प्रॉब्लम थी यहाँ पे, इसकी वजह से अक्सर स्मार्ट की जो है ना वो ख़राब हो जाती है अगर ये अच्छी तरह साफ़ ना हो और ये जो है सफाई ना की जाए टाइम के साथ, तो गाड़ी ऐसे ही स्टार्ट की जाए बार बार तो उसकी वजह से ये होता है कि स्मार्ट की भी जो है डैमेज हो जाती है, वो भी रिप्लेस करनी पड़ती है। तो इसकी अच्छी तरह जो है जब भी गाड़ी बंद आए तो आप यहाँ पे आप पहले देख लें कि नमी तो नहीं आई, पानी की वजह से कार्बन वगैरह तो नहीं आया, ये आप ज़रूर देख लें, ठीक है। गाड़ी स्टार्ट करने के बाद मैं इंशाल्लाह दोबारा, अभी वीडियो को मैं पॉज कर रहा हूँ तो दोबारा मैं हाज़िर होता हूँ जी। तो अब ये देख सकते हैं अभी काम कर रहा है रिमोट भी, ठीक है। और ये गाड़ी स्टार्ट है, ठीक है। अल्हम्दुलिल्लाह जॉब इज़ डन। तो आप इस तरह आप जो है कोई गाड़ी आए तो आप उसके जो है ना सबसे पहले ये इसका कार्बन वगैरह चेक करेंगे और बाहर इसकी जो है वो भी चेक कर लेना है, अक्सर वो भी ख़राब होती हैं। सी ओपन, इग्निशन 1, इग्निशन 2, ठीक है। तो अक्सर ये चक्कर आया कि सऊदी अरब के अंदर और खलीज के अंदर जैसे ही गाड़ी के अंदर हवा मारेंगे फ्यूज़ बॉक्स के अंदर, तो अक्सर गाड़ी जो है ना वो स्टार्ट नहीं होती। तो उसकी सी ओपन कोयल का, ठीक है, सी ओपन इग्निशन कोयल, वो छोटी सी रिले लगी होगी, उसको चेक करना है आपने। और दूसरा इग्निशन 1, इग्निशन 2, ठीक है, ये आप चेक कर लेना है, ठीक है। अगर उधर फॉल्ट नहीं है तो फिर अंदर इस जगह पे कार्बन आया होगा टॉर्क, ठीक है। तो आप इनको क्लीन करेंगे अच्छी तरीके से तो आपकी गाड़ी इंशाल्लाह आपकी ओके हो जाएगी, ठीक है। अपनी दुआ में याद रखिएगा। नेक्स्ट वीडियो तक अल्लाह हाफिज़।